नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप। हमारे चैनल में आपका स्वागत है। हैप्पी द पक्सोडीज में। और देख रहे हैं ना ये नटखट बच्चे को। मन बेटा। मैंने उसका ये ट्रिक्स लिया इसलिए। आउच, हैप्पी रैम्प आया। तो दोस्तों, मैं आज बहुत ज़रूरी टॉपिक पे बात करूँगी। आप जैसे आपको पता है कि बहुत हीट है, समर चल रहा है। और ये देखिए, ओवर एक्साइटेड हो जाता है तो बहुत प्रॉब्लम होती है। मैं यही दिखाना चाहती थी। तो चलो, लो हैप्पी। प्यार से, प्यार से। हम्म। अरे कुदी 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 कुदी। अच्छा, लो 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 लो। पहले खिला देती हूँ, फिर बात करती हूँ। मामा, मुझे बैठने नहीं दे रहे। बैठो, बात तो कर लो। बैठो। नहीं, बैठो, बैठोगे तो ही मैं दूंगी। बैठो, सिट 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 डाउन। सिट सिट सिट। ओम शांति शांति बोलो। ओम शांति शांति। ओम शांति शांति। बैठो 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 बैठो। सिट सिट सिट। बस बस। बैठो, सिट। बैठो, सिट सिट सिट। बैठो बैठो, अच्छे बच्चे की तरह बैठ जाओ। बैठो, यहाँ यहाँ बैठो, यहाँ बैठो। दिखना चाहिए ना, आप दिखना चाहिए। बैठ जाओ, बैठ जाओ, बैठ जाओ। बस शांति से बैठ जाओ। अब कुछ नहीं करना, बस शांति से बैठो। आज का वीडियो थोड़ा बड़ा होने वाला है, तो मतलब मैं कोशिश करूँगी कि मैं जल्दी से कुछ चीज़ें, जो इम्पोर्टेंट बात है जो मैं आपसे बोल रही थी और बीच में हैप्पी ने डिस्टर्ब किया, मतलब कि ट्रीट्स के लिए परेशान किया। वो ट्रीट्स के बिना रह नहीं सकता, फेवरेट है उसके लिए। तो मैं जहाँ पे टॉपिक बात कर रही थी वहाँ से शुरू करती हूँ वापस से। समर सीजन चल रहा है, बहुत हीट है और ये ओवर एक्साइटेड हो जाते हैं। तो आज हम इस टॉपिक पे बात करेंगे कि कैसे आपके डॉग्स को, अगर ड्यूरिंग द वॉक और आफ्टर द वॉक। तो दोस्तों, मैं बात कर रही थी आप लोगों से कि कैसे फास्ट ब्रीदिंग को और हार्ड ब्रीदिंग, यानी कि जैसे आप देख रहे होंगे अभी कैसे जोर जोर से ले रहा है। और तो इसको स्टॉप करने के लिए क्या करना चाहिए। मतलब ये कभी होता है या तो ओवर एक्साइटेड हो जाता है, जैसे कि ये है मेरे हाथ में, ये है फूड है, इसकी वजह से ये ओवर एक्साइटेड हो गया। तो ये चीज़ नहीं करनी है, वो उसको जितना हो सके रिलैक्स रखना है। और ये लोग कैसे सॉरी, फास्ट ब्रीदिंग होता है। कोई एलर्जी हो, मैंने कल के वीडियो में ही बताया था, एलर्जी हो, ओवर हीट हो और वॉक पे ज़्यादा किसी को भोग दिए, लड़ाई कर लिए, उसके वजह से हो जाता है। तो हम आज यही बात करेंगे कि कैसे देर आर 7 टिप्स टू हैप्पी टू मेंटेन द ब्रीदिंग ऑफ डॉग्स नॉर्मल। मेंटेन नॉर्मल रखें। और खास की पॉग्स, स्मॉल ब्रीड की बात कर रही हूँ मैं, मतलब सब डॉग्स के लिए, लेकिन अब ज़्यादातर पॉग्स छोटे डॉग होते हैं जिनका जो स्ट्रक्चर है फेस का, जो फ्लैट नोज है, उनके लिए है ये। तो फर्स्ट थिंग, अगर हैप्पी लोग हैं तो बिना खाए नहीं रह सकते। फर्स्ट थिंग है, मेरे हाथ में इतना है, मैं आपको बताती चाहूँगी कुछ चीज़। फर्स्ट थिंग ये है कि घर में एसी है तो वो ऑन कर दें।
कूलर है तो ऑन कर दे, और फैन ऑफ मत करे, रख चालू ही रखे। ये लो, फर्स्ट ये हो गया। सेकंड सेकंड ये है कि ये ब्रैकेसिफेलिक ब्रीड होते हैं। पग्स की बात कर रही हूँ। ब्रैकेसिफेलिक्स का मतलब ये होता है कि इन लोग का जो नेक होता है वो बहुत छोटा होता है, तो जो नेक कॉलर होता है उसको अवॉइड करें, ज़्यादा से ज़्यादा अवॉइड करें, और हार्नेस यूज़ करें, जिसकी वजह से ज़्यादा इन लोगों को गर्दन में स्ट्रेन भी नहीं आएगा और ज़्यादा हाइपर भी नहीं होंगे वो लोग। हार्नेस अच्छा होता है, तो उससे इन लोग की जो ब्रीदिंग इश्यूज होती है थोड़ी कम हो जाती है। आप लोग ने देखा होगा, मैंने नेक कॉलर बहुत स्टार्टिंग में लिया था जब छोटा था, उसके बाद मैंने यूज़ नहीं किया, हार्नेस ही यूज़ किया है। थर्ड है, आप लोग स्कूल पैक जो है घर में ज़रूर से ज़रूर रखें, आइस क्यूब फ्रिज में जमा रखें, और ताकि आप आइस क्यूब पैक को रब कर सके बॉडी में जब भी हीट ज़्यादा हो जाती है, जैसे कि ब्रीदिंग की इश्यू ज़्यादा होती है। और चौथा ये है, फोर्थ वन ये है कि एनवायरनमेंट है जो घर का, उसको मेंटेन रखे, ठंडा रखे। अम, तो हाँ, मेंटेन रखे। और शांत हो जाओ बेटा। और हाँ, फोर्थ ये मैंने बताया। फिफ्थ ये है, इनको हैप्पी हैप्पी अवॉइड करें वॉक पे ले जाना। स्मॉल ब्रिड्स की बात कर रहे हो, हीट के टाइम अगर आप ले जा रहे हो तो शाम को ले जाइए, ठंडा ठंडा, या एकदम सुबह अर्ली मॉर्निंग 7 बजे 6 बजे। सिक्स ये है कि एक्सरसाइज मत कराएं, उससे ज़्यादा हीट होती है तो इन लोग को ब्रीदिंग इश्यूज हो सकती है। तो हो गया, तो सिक्स, ये सेवन्थ है, ये एक्स्ट्रा है। सेवेंथ में आपको ये बताना चाहूँगी, बाबू पानी ज़्यादा पिलाइए, ज़्यादा से ज़्यादा, बहुत ज़रूरी है, हाइड्रेट रखना बहुत ज़रूरी है। और इन लोग को हाँ हाँ, लो लो लो, कीप हाइड्रेटिंग। और बहुत इम्पोर्टेंट है। देखिए किसी को पहले किसी को मैं जो अभी बातें कर रही हूँ, मैंने एसी ऑन रखी है जस्ट बिकॉज इससे हीट ना हो, प्रॉब्लम्स ना हो ज़्यादा एक्साइटेड के थ्रू, तो भी प्रॉब्लम हो रही है। आप देख सकते हो, देखो ये देखो ये देखो, ऐसे छेड़ना भी नहीं है इन लोग को, काम ही रखो, मैं ज़्यादा परेशान ना करूँ, इरिटेट ना करूँ, नहीं तो इन लोग को तो बहुत तकलीफ होगी। तो ये था मेरा आज का मेन टॉपिक। मैंने देखा है बहुत लोगों को, मैं जैसे ही मैं ऐसे कल बैठ के वीडियोस देख रही थी, बहुत सारे डॉग्स को प्रॉब्लम हो जाती है, तो मैंने सोचा मैं बताऊं अपने थ्रू, अगर मैं बता सकती हूँ तो मैं ज़रूर बताऊंगी। ब्रैकेसिफिलिया ब्रीड जो ब्रैकेसिफिलिक हाँ ऐसे कुछ है। ब्रीड मतलब ये होता है कि इनका नेक बहुत छोटा होता है, तो अगर आप नेक कॉलर पहनाएंगे तो खींचेंगे ना तो इनको स्ट्रेन भी आ जाती है, तो इसलिए अवॉइड करें। है ना, ऐसा। बाबा रुको। तो बस इतना ही मेरे
ब्लॉग में इतना ही आज का ना, बहुत इम्पोर्टेंट था ये। ड्यूरिंग दिसंबर में मुझे गर्मी में बहुत इशू था। लास्ट ईयर में तो मुझे हैप्पी को लेके बहुत इश्यूज हो गया था, इसके इतनी ब्रीदिंग इश्यूज हो गई थी। हैप्पी सिट डाउन बाबू, सिट डाउन, यहाँ आ जाओ। इतनी इश्यूज हुई थी मुझे, इतनी इश्यूज हुई थी। हैप्पी अरे इधर इधर इधर, बहुत इश्यूज हो गए थे दोस्तों। तो मैं बस इतना ही ट्राई कर रही थी कि मेरे थ्रू अगर आप लोगों को कुछ पता चलता है तो बहुत अच्छी बात है। आप लोग वो प्लीज़ ध्यान रखें अपने पैट्स का, जैसे कि मेरे की। बाबा सिट। मैंने इसके लिए छोटा फैन खरीदा था, आप लोगों को पता है। तो मैं अगर कभी ले जा। और हाँ एक बात और, 7 बोला था पर ये प्लीज अवॉइड करिए, कहीं भी इन लोग को एक्सप्लोर मत कराइए हीट ड्यूरिंग द समर ओनली, मत कराइए, बहुत प्रॉब्लम हो जाएगी। तो खास के इंडिया में अवॉइड करिए। घर में जितना अच्छा माहौल बना सकते हो उतना बना के रखिए तो अच्छा रहेगा। शांत हो जाओ, शांत हो जाओ। और मुझे हैप्पी की नेल ट्रिम करनी थी क्योंकि मैंने नेल कट करवा दिए पर फिनिशिंग नहीं हुआ है, तो मुझे करनी है। हाँ हाँ, क्या लिया आपका बाबा? मुझसे प्यार करते हो, मुझसे प्यार करते हो? समझ में ही आ रहा है हैप्पी आपको? तो इधर आओ। बस बच्चा, हो गया? चलो, आई लव यू हैप्पी, यू लव मी, यू लव मी हैप्पी, आई लव यू। तो मैं वीडियो को यहीं बैन करती हूँ। तो आई होप आप लोग को अच्छी लगी होगी, प्यारी लगी होगी और आपको भी अच्छी लगी होगी। ये टी शर्ट्स हम लोग आज मैचिंग ट्यूनिंग कर रहे हैं। तो बस इतना ही। प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, ज़्यादा से शेयर करें ताकि लोगों को पता चले कि क्या करना चाहिए, व्हाट टू डू, व्हाट टू, मतलब समझ गए ना आप क्या कर रहे थे, क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। तो बस प्लीज़ सपोर्ट करिए इस चैनल को, हैप्पी को। और थैंक यू वेरी मच, आप लोग की वजह से यहाँ तक पहुँचे। मैं तो हज़ार बार क्या, बहुत जब भी वीडियो स्टार्ट या एंड में यही कहती हूँ, प्लीज़ अगर आप हमारे चैनल को अगर ज्वाइन कर सकते हैं तो मुझे काफ़ी खुशी होगी, हैप्पी तो खुशी होगी कि मैं स्टे डॉग कैट को हेल्प कर पाऊँगी। तो बस इतना ही। तो कल मिलेंगे एक नए ब्लॉग के साथ। थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच हैप्पी, थैंक यू। मेरा माइक चालू है कि नहीं मैं चेक कर लेती हूँ, क्योंकि मुझे पता था कि मेरा माइक खराब हो गया। तो हैप्पी, कैमरा ऑन ही है। बाय बोल दो, बाय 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 टाटा।